નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના અંદર આપણે ધોરણ વિષય છે છે હિન્દી તેમાં સેમેસ્ટરનો પાઠ પહેલો આ પાઠનું નામ દયાલુ શિકારી આ પાઠના સ્વ અધ્યયન પ્રશ્નો અને તેમના જવાબોનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો

खरा का निशान कीजिए तो चलो जो हिरनी को कहा ले गया अस्पताल प्रश्न दयालु शिकारी चित्र कहानी में इनमें से कौन नहीं है शेर तीजो प्रश्न इनमें से कौन सा प्राणी जंगली नहीं है गाय चौथो तो प्रश्न शिकारी की गोली हिरनी को कहाँ लगी पेट पे दयालु शिकारी चित्र वार्ता किस मूल्य पर आधारित है पशु प्रेम छठो प्रश्न दिल पसीज जाना मुहावरे का सही अर्थ होता है दया आना प्रश्न शिकारी ने गोली मारी थी आठवां प्रश्न दयालु शिकारी कहानी से क्या सीख मिलती है पशु पक्षी के प्रति सद्भाव रखना हमारा फर्ज है त्यार पे प्रश्न नंबर बी निम्नलिखित वाक्यों को कहानी के घटनाक्रम में लिखिए <coughs> तो घटना क्रम प्रमाणे वाक्य लिखो तो आप प्रमाणे આવશે एक बहुत घना जंगल था हिरनी जंगल में टहल रही थी शिकारी ने हिरनी पर गोली चलाई शिकारी हिरनी को अस्पताल ले गया शिकारी हिरनी को जंगल में छोड़ आया ત્યાર પછી प्रश्न नंबर 3 तीनों अविपाक प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला प्रश्न हिरनी जंगल में क्या-क्या खाती होगी जवाब हिरनी जंगल में घास और पेड़ पौधों के पत्ते खाती होगी बीचों प्रश्न के समीप जाकर शिकारी ने क्या किया हिरनी के समीप जाकर शिकारी ने देखा कि उसकी टांग में गोली लगी है और उसने एक शावक को जन्म दिया है फिर उसने हिरनी की देखभाल की और उसको अस्पताल ले गया त्रीजो प्रश्न शिकारी हिरनी का शिकार क्यों करना चाहता था शिकारी मास के लिए हिरनी का शिकार करना चाहता था चौथो प्रश्न शिकारी हिरनी को कहा ले गया शिकारी हिरनी को पशुओं के अस्पताल में ले गया पा, पा, प्रश्नों के उत्तर लिखे तेमा पहला प्रश्न शिकारी ने हिरनी के साथ कैसा व्यवहार किया जवाब शिकारी ने हिरनी के साथ दयापूर्ण व्यवहार किया क्योंकि उसकी दशा देखकर शिकारी को दुख हुआ था बीजो प्रश्न अपने किन-किन प्राणियों को देखा है विद्यार्थी मित्रों तुम्हें जे प्राणियों ने जो है वो थे तुम्हारे ही लिखवाना जवाब में मैंने इस पशुओं को देखा है गाय बेल, भैंस बकरी घोड़ा हाथी कुत्ता बंदर बिल्ली ऊंट और गधा तीसरा प्रश्न पशु पक्षी के प्रति हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए जवाब हमें पशु पक्षी के साथ दया और प्रेम का प्रेम भाव के साथ उनकी रक्षा करनी चाहिए न कि उन्हें परेशान करना चाहिए चौथा प्रश्न जंगल में कौन कौन से प्राणी रहते हैं जंगल में शेर बाघ हाथी हिरन भालू, लोमड़ी शियार खरगोश बंदर आदि जानवर देखने को मिलते हैं। प्रश्न नंबर चार दयालु शिकारी कहानी अपने शब्दों में लिखिए। एक शिकारी था एक दिन उसे हिरन का मांस खाने की इच्छा हुई वह बंदूक लेकर जंगल की ओर चल पड़ा। जंगल में शिकारी ने एक मोटी ताजी हिरनी देखी वह दूर से दौड़ती हुई उसकी तरफ ही आ रही थी शिकारी एक पेड़ के पीछे छिप गया और हिरनी की ओर निशाना सा था दौड़ती हुई हिरनी निशाने की सिद्ध में आते ही शिकारी ने गोली छोड़ी गोली की आवाज सुनकर जंगल के दूसरे हिरन इधर उधर भागने लगे शिकारी हिरनी के पास आया उसने देखा कि हिरनी ने एक छोटे सावक को जन्म दिया है शिकारी की गोली हिरनी की टांग में लगी थी हिरनी की आंखों से आंसू बह रहे थे यह दृश्य देखकर शिकारी का दिल भर आया उसे बहुत पछतावा हुआ जंगल से कुछ दूर पर ही पशुओं के इलाज के लिए एक अस्पताल था शिकारी हिरनी और उसके बच्चे को वहां ले गया डॉक्टर ने हिरनी की टांग में लगी गोली निकाल दी और घाव पर मरहम लगा दिया इलाज से हिरनी को आराम मिला शिकारी हिरनी को बच्चे के साथ जंगल में छोड़ दिया प्रश्न नंबर पांच वर्णों को कोई भी मात्रा लगाकर महत्तम अर्थपूर्ण शब्द बनाइए વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં શું કહ્યું છે કે અહીંયા જે વર્ણ આપેલા છે તેના ઉપરથી આપણે અર્થપૂર્ણ શબ્દ લખવાના છે તો ચાલો જોઈએ ર ઉપરથી રમત રાજ્ય રક્ષક રવિવાર સ ઉપરથી સામાન સાલ સરિતા સફેદ ગ પરથી ગાય ગથા ગાવ ગોબર જ ઉપરથી શબ્દો જગ જગત જનતા જોશ લ ઉપરથી શબ્દો લાભ લાગ લૌકી લગાન ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર છ चित्र देखकर कहानी लिखिए। विद्यार्थी मित्रों अं जो चित्र आपेलू है तना आधार आप एक वार्ता बनावा तो चलो जो है चतुर कौवा एक बार एक कौवे को एक रोटी मिली वह रोटी लेकर उड़ता हुआ एक पेड़ की डाल पर जा बैठा इतने में एक लोमड़ी पेड़ के नीचे आई उसकी नजर कौए की रोटी पर पड़ी उसने मुंह में पानी आ गया उसने सोचा कौवे को मूर्ख बनाकर मैं उससे रोटी ले लूं। लोमड़ी ने कौवे से कहा कौवा भैया कौवा भैया कोई गाना सुनाए ना आपका गाना मुझे बहुत मीठा लगता है कौवा लोमड़ी की चालाकी समझ गया उसे लगा कि लोमड़ी रोटी पाने के लिए यह नाटक कर रही है कवे ने अपनी चोच की रोटी अपने पंजे से पकड़ ली और वह जोर जोर से कांव काव करने लगा यह देखकर लोमड़ी आश्चर्यचकित रह गई अरे यह कौवा तो समझदार लगता है ऐसा वन मन ही मन ही और चलती बनी फिर कवे ने मजे से रोटी खा ली सचमुच अपनी झूठी बड़ाई सुनकर हमें गुमराह नहीं होना चाहिए त्यार प्रश्न नंबर सात विभाग में दिए गए शब्द

मैं आज काफी खुश हूँ पिताजी ने डाटा इसलिए आर्य आज ना खुश है जन्म तो शब्द मरण ने एक शावक को जन्म दिया किसी ना किसी दिन मरण निश्चित है प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित वाक्यों में संज्ञा शब्द को रेखांकित कर वाक्य फिर से लिखिए तो चलो जुइए અહીં જે વાક્યો આપેલા છે સંજ્ઞા શબ્દ છે તેની નીચે આપણે લીટી કરવાની છે અને વાક્ય ફરીથી લખવાનું છે પેલામાં સંજ્ઞા છે મહેશ વાક્ય મહેશ હર મંદિર જાતા હે મેં બીજું વાક્ય મેં અંબાજી ગયા હતા ત્રીજું ગુલાબ કા ફૂલ મુજે પસંદ હે ચોથું હિમાલય કી ચઢાઈ બહુ જ કઠિન થી પાંચમું આજ બિલ્લી સારા દૂધ પી ગઈ ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર નવ નીચી દી ગઈ बातों ने कछुआ और प्यासा कौआ चित्र कहानी में से कोई एक कहानी लिखिए एक तालाब था उसमें एक कछुआ रहता था वह बहुत ने था वह, वही दो हंस भी रहते थे वे उसके अच्छे मित्र बन गए थे एक साल वहाँ बरसात बहुत कम हुई तालाब का पानी सूखने लगा हंसों ने कछुए के साथ दूसरे तालाब पर जाने का निश्चय किया वे एक लकड़ी ले आए और उसका एक एक सिरा अपनी अपनी चोच में चोच से पकड़ लिया बीच का पाक कछुए ने अपने मुंह से पकड़ लिया हंसों ने कछुए से कहा भाई तुम रास्ते में बोलना मत बोलेगो तो बोलेगे तो लकड़ी मुंह से छूट जाएगी और तुम नीचे गिर पड़ोगे दोनों हंस कछुए को लेकर उड़ने लगे रास्ते में एक गांव आया गांव के लोग इस प्रकार कछुए के कछुए को लेकर उठते हुए लोगो को देखने के लिए जमा हो गए। लोगों को देखकर कछुए से चुप न रहा गया उसने बोलने के लिए अपना मुंह खोला उसी समय लकड़ी उसके मुंह से छूट गई और वह जमीन पर गिर पड़ा और मर गया त्यार नंबर दस शिकारी की जगह आप होते तो क्या करते लिखिए શિકારી જગ હો તો મેં ભી શિકારી કરતા હિરણી બચ્ચે કો જતા રક્ષા કરતા શિકારી દેખભાલ કરતા ઓર જબીક હો જાય તબોજ જંગલ મે છોડતા વિદ્યાર્થી મિત્રો અહી આપણે ધોરણ છ વિષય છે હિન્દી પોતે પાઠ પેલો તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ પાઠ બીજાનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ બીજાની અંદર ત્યાં સુધી આવજો